एक दिन एक कबूतर को एक चमचमाता हुआ बीज मिलता है। वो बहुत खुश होता है और उस बीज को लेकर मिट्टी में लगा देता है। रात होते ही उस बीज से एक जादुई किंडर जॉय का पेड़ उगाता है। उस पेड़ पर ढेर सारे किंडर जॉय लटकने लगते हैं। कबूतर खुशी से झूम उठता है, लेकिन अगले दिन उसे ऑफिस जाना पड़ता है। जैसे ही कबूतर ऑफिस चला जाता है, एक बदमाश बंदर चुपचाप वहां आता है। वो सारे किंडर जॉय तोड़ता है, ट्रक में भरता है और उन्हें बेचकर बहुत उसके पास गाड़ी बंगला सब कुछ आ जाता है। शाम को जब कबूतर ऑफिस से थककर वापस आता है तो देखता है कि पेड़ बिल्कुल खाली है। उसका दिल टूट जाता है। वो पेड़ के नीचे बैठकर रोने लगता है, लेकिन कोई लाइक नहीं करता।